श्यामपुर के जंगल में कालू नाम का कौवा गोलगप्पे बेचने का काम किया करता था। उसका काम अच्छा चल रहा था, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं थी। फिर एक दिन उसके पास एक सोनू नाम का कबूतर आया। क्यों बे, किसकी इजाजत से तू यहाँ रोड पर गोलगप्पे का ठेला लगा रहा है? जानता नहीं ये मेरा इलाका है और यहाँ मेरी इजाजत के बगैर एक पत्ता नहीं हिलता। तूने कैसे अपना ठेला लगा लिया यहाँ पे? मैं यहाँ कोई आज से दुकान नहीं लगा रहा, कई साल हो गए मुझे यहाँ गोलगप्पे बेचते हुए। पहले तो तू कभी यहाँ नजर नहीं आया, फिर कहाँ से तू इसका मालिक बन गया? जुबान लड़ाता है मुझसे? जानता है मैं किसका बेटा हूँ? मैं रामू विधायक का बेटा हूँ और उन्होंने ही मुझे तुझ जैसे छोटे लोगों को यहाँ से हटाने के लिए भेजा है। देखता क्या है, गिरा दो इसके ठेले को। वो कबूतर अपने गुंडों को यह हुक्म देता है और वे सभी कालू के गोलगप्पों के ठेले को गिरा देते हैं। बेचारा कालू का बहुत नुकसान हो जाता है और वह उदास होकर घर पहुंचता है। उसे उदास देखकर उसकी पत्नी टूनी उससे पूछती है, क्या हुआ जी, आप बहुत उदास हैं? कुछ हुआ है क्या? क्या बताऊं टूनी, आज रामू विधायक का गुंडा बेटा सोनू आया था। उसने मेरे गोलगप्पों की ठेली तोड़ दी और कहा आगे से यहाँ नजर मत आना। पर वो ये सब क्यों कर रहा है? मैं जानता हूँ वो ऐसा क्यों कर रहा है, क्योंकि मैंने इलेक्शन में उसे सपोर्ट नहीं किया था ना, और ना ही उसका कोई प्रचार किया था और उसके दुश्मन मिट्टू तोता का साथ दिया था, इसीलिए। अजी, तो अब आप क्या करेंगे? इसी से तो हमारी रोजी रोटी चलती है। मैं डरने वालों में से नहीं हूँ टोनी, मैं कल फिर वहीं अपनी ठेली लगाऊंगा। आप क्यों शेर के मुंह में हाथ डाल रहे हैं? कहीं वो आपको कुछ न कर दे, बहुत खतरनाक है वो लोग। मैं उनसे नहीं डरता टोनी, अब जो होगा देखा जाएगा। अब तो ये लड़ाई आर पार की है। कालू अगले दिन फिर वही गोलगप्पे की ठेली लगाता है और जब ये बात सोनू को पता चलती है तो वह गुस्से में आ जाता है और अपने गुंडों के साथ कालू को मारने के लिए वहाँ पहुँच जाता है। देखते क्या हो, मारो इसे। मेरे फैसले के खिलाफ जाने की इसकी हिम्मत कैसे हुई? उसके गुंडे फिर से कालू की ठेली तोड़ देते हैं और कालू को बहुत मारते हैं। मारते मारते वे उसकी जान तक ले लेते हैं। बस इसका तो काम तमाम हो गया है, तो देखते क्या है, फेंक दो किसी नाले में। वो ऐसा ही करते हैं और कालू की लाश को गंदे नाले में बहा देते हैं। उधर जब कालू घर नहीं पहुंचता तो टूनी बहुत डर जाती है और जगह जगह कालू की तलाश करती है, पर कहीं से उसको कुछ पता नहीं चलता। हे भगवान, मैं कहाँ ढूंढूं उन्हें? उनका कहीं पता नहीं चल रहा। अब इन बच्चों का क्या होगा? मैं कैसे इन 3-3 बच्चों को पालूंगी? ऐसे ही कई महीने बीत जाते हैं। टूनी के पास जो भी जमा पूंजी थी वह खत्म हो गई थी। अब तो भूखे मरने की नौबत आ गई, पर फिर भी अभी टूनी के पास 1000 रुपए बचे थे। मुझे कुछ न कुछ तो शुरू करना ही होगा, वरना मेरे बच्चों का क्या होगा? इनकी तो जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। पर मैं करूं भी तो क्या? कुछ समझ नहीं आ रहा। माँ, आप क्या सोच रही हो? बेटी, मैं सोच रही हूँ कि मैं क्या काम करूँ जिससे घर में 2 पैसे आ जाएं। माँ, हम स्कूल के बाहर टॉफी बेचेंगे, बहुत सारे बच्चे लेने आ जाएंगे। हाँ चुनमुन, ये विचार ठीक है, तो कल हम स्कूल के बाहर टॉफी बेचने जाएंगे। अगले दिन टूनी कुछ टॉफी लेकर स्कूल के बाहर बेचने पहुंच जाती है, पर बेचारी टूनी की किस्मत, कोई भी बच्चा उससे टॉफी लेता ही नहीं। थोड़ी दूरी पर एक दुकान थी, पता नहीं सारे बच्चे वहीं जाकर खड़े हो रहे थे और कुछ पिज्जा पिज्जा कह रहे थे। टुनटुन, ये सारे बच्चे कहाँ जा रहे हैं? मुझे नहीं पता माँ, तुम यही रुको, मैं अभी देख कर आती हूँ। रुक, मैं भी तेरे साथ चलती हूँ। वे दोनों उस दुकान के पास जाती हैं और देखती हैं कि वे सब कुछ पिज्जा के लिए खड़े थे। टूनी एक बच्चे से पूछती है, बेटा ये क्या है? आंटी, आपको नहीं पता, ये पिज्जा है। पिज्जा, और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप भी एक बार लेकर खाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। टूनी भी एक पिज्जा लेकर खाती है और उसके बच्चे भी खाते हैं। अरे, ये तो सच में बहुत स्वाद है। माँ, मुझे तो ये बहुत अच्छा लगा, मेरा तो और खाने का मन हो रहा है। नहीं बेटा, मेरे पास और पैसे नहीं हैं। चलो, अब शाम हो गई है, घर चलते हैं। टूनी घर आ जाती है और वह और कुछ दिन स्कूल के बाहर टॉफी बेचती है, पर कोई भी बच्चा उससे टॉफी खरीदता ही नहीं। सब के सब बच्चे पिज्जा वाली दुकान के बाहर चिपके रहते हैं। टूनी एक दिन सोचती है, मुझे जल्दी से जल्दी कोई काम शुरू करना होगा। इस काम से कोई फायदा नहीं हो रहा। मैं 5 दिनों से जा रही हूँ, पर 1 रुपए की बिक्री नहीं हो रही मेरी। वह सोच ही रही थी कि उसे पिज्जा वाले के सामने लगी भीड़ याद आई।
क्यों ना मैं भी पिज्जा वाला काम शुरू कर दूं। पर एक समस्या है, मुझे तो पता ही नहीं ये पिज्जा बनता कैसे है। क्यों ना मैं उस पिज्जा वाले भाई से पूछूं कि ये कैसे बनता है। ये सोचकर वह उस पिज्जा वाले के पास पहुंच जाती है। भाई, क्या आप मुझे बता सकते हो कि ये पिज्जा कैसे बनता है? अगर आप बता दोगे तो मेरी कुछ मदद हो जाएगी। मैं भी अपना काम शुरू करना चाहती हूँ। अच्छा, तो तू अब मुझसे मेरा काम सीखकर मेरा ही काम ठप करवाएगी? चल भाग यहाँ से। मैं क्या तुझे इतना पागल नजर आता हूँ कि अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार लूंगा? ऐसा कहकर वह उसे धक्का मार देता है। टूनी को बहुत चोट आती है और वह रोते हुए घर आ जाती है। अपनी माँ का ऐसा हाल देखकर बच्चे उससे पूछते हैं, माँ, आपको ये चोट कैसे आई? कुछ नहीं बेटी, बस वह गिर गई थी। झूठ मत बोलो माँ, हमें सब पता है। आप उस पिज्जा वाले के पास गई थी ना, और उसी ने ये सब किया है। पर आप क्यों उस घमंडी आदमी के पास गई थी? बेटी, मैं उससे पिज्जा कैसे बनाते हैं ये पूछने गई थी। बेटा, हमारा टॉफी वाला काम तो चला नहीं। मैंने सोचा क्यों ना पिज्जा बनाने का काम शुरू करें। तेरे पिताजी भी गोलगप्पे बेचा करते थे, पर मैं भी कितनी अभागन हूँ, मैंने उनसे कभी गोलगप्पे बनाने के बारे में सीखा ही नहीं। अरे माँ, आपको ये सब पूछने के लिए उनके पास जाने की क्या जरूरत? मैं कल आपको मेरे दोस्त का फोन ला कर देती हूँ, आप उसमें से सीख लीजिएगा। बेटी, मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ तो ये सब नहीं जानती। अगर पता होता तो उस घमंडी पिज्जा वाले के पास कभी नहीं जाती। अगले दिन टुनटुन अपनी दोस्त का फोन अपनी माँ को लाकर देती है और टूनी उसमें वीडियो देखकर पिज्जा बनाना सीख लेती है। एक दो बार पिज्जा बनाकर देखती है। पहले एक दो बार पिज्जा सही नहीं बनता, पर कहते हैं ना, मेहनत करने वाले की कभी हार नहीं होती। इसीलिए टूनी तीसरी बार में अच्छा पिज्जा बना लेती है और अगले दिन स्कूल के बाहर अपनी पिज्जा की दुकान खोल लेती है। पिज्जा खाओ, सबसे स्वादिष्ट पिज्जा, दाम भी सबसे कम, आओ आओ पिज्जा खाओ। सभी बच्चे टूनी का पिज्जा खाते हैं। टूनी के पिज्जा में स्वाद भी था और दाम भी कम, इसीलिए सबके सब उसका पिज्जा खरीद रहे थे। यह देखकर बाज जल उठता है और मन ही मन में सोचता है, यह टूनी आजकल बहुत उड़ने लगी है, इसके पंख काटने पड़ेंगे। इस काम के लिए सबसे सही पक्षी सोनू कबूतर है। वो इस टूनी को ठिकाने लगा देगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा। जी ले टूनी अपनी 2 दिन की जिंदगी, उसके बाद तो तू नरक लोक जाने वाली है। शाम को वह बाज सोनू कबूतर के पास जाता है और उसे टूनी को मारने की सुपारी दे देता है। ठीक है, काम हो जाएगा। पुलिस का तो कोई लफड़ा नहीं होगा ना भाई? अरे तू डरता क्यों है? मेरा बाप विधायक है, वो सब देख लेगा। बस तू बता, मारना किसे? टोनी नाम है उसका। अरे कालू कौवे की पत्नी, जिसका गोलगप्पे का काम था। अच्छा, तो ये उसकी बीवी है। ठीक है, काम हो जाएगा। पैसे मेरे चेले को दे दे। अगले दिन जब टूनी अपने घर से निकली तो सोनू उसका पीछा करने लगा। टूनी को शक हुआ तो वह जल्दी जल्दी भागने लगी, पर सोनू ने उसे पकड़ लिया और उसे मारने के लिए चाकू निकाला। अब तू कहीं नहीं जा सकती, मैं तुझे तेरे पति के पास भेज देता हूँ, फिर तुम दोनों आराम से बातें करना। इसका मतलब तूने मेरे पति को मारा था? और नहीं तो क्या, मेरे अलावा यह काम कौन कर सकता है? चल, अब तू भी तैयार हो जा। टूनी अपना दिमाग दौड़ाती है और अपने बैग से मिर्च पाउडर निकालकर उन सब की आंखों में फेंक देती है और सोनू को उसी के चाकू से मार देती है। सोनू वहीं मर जाता है। इसके बाद टूनी चैन से अपना पिज्जा बेचने का काम करती और उसी पिज्जा की बदौलत वे अपने बच्चों की परवरिश बहुत अच्छे से कर पाती।